हेलो दोस्तों, मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ बोया M1 एंड बोया M1-Pro कॉलर माइक। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था। ये रहा बियॉन M1 जो एंट्री लेवल मॉडल है। इसका प्राइस है 700 रुपीज़। कैसे ओपन करते हैं इसे? हाँ, ऐसे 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 किया जाता है, बहुत टाइट लगता है। ओके, एक कैसे थोली टाइप है गॉब्लिन्स का बैग। तो इसमें मेरा माइक है जो कॉलर माइक है, इस बोया M1। लगभग 90% यूट्यूबर बोया M1 इसी मॉडल से ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं। इसमें लग जाता है सेल, जो छोटे छोटे सेल होता है ना घड़ी वॉच में, जो हैंड वॉच में। मेरा माइक बहुत बढ़िया क्वालिटी है एंड इसमें है कसन टाइप का है जो माइक के ऊपर लगा जाता है। हाँ, और ये रहा बैटरी और ये जैक कंप्यूटर वगैरह में लगा। तो इसे इसमें लगाना होगा, छोड़िए मैं बाद में लगा लूँगा। तो ये रहा बैटरी एंड ये रहा क्लिप जो कॉलर वगैरह में अटका जाता है ना, रहा कंप्लीट पैकेज बोया M1। अब मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ बोया M1-Pro, जो कि एक्स्ट्रा फीचर्स है इसमें। चलिए देख लेता हूँ, अनबॉक्सिंग करता हूँ इसमें। चलिए, मेरा पैकेज ओपन हो गया। ये रहा बोया M1-Pro, जो कि एंट्री माइक से थोड़ा एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाता है। ये रहा, बॉक्स को ओपन कर लिया। मेरा सेम टाइप का बैग्स ओपन हो जाए। ये रहा वारंटी कार्ड और ये रहा बोया का स्टिकर, जो कि वॉल में चिपका सकते हैं। और ये रहा पेम्पलेट, एक्स्ट्रा टाइम है तो उसे पढ़ सकते हैं, फालतू की चीज़ें साइड में रखते हैं। और ये रहा प्रो वर्जन, जो कि एक्स्ट्रा फीचर्स के साथ आता है, सेम टाइप का लुक से। ये रहा जैक, बैटरी एंड ये रहा सर्टिफिकेट, तो उसे देख लेता है। और ये रहा सिलिका जेल, ये रहा सिलिका जेल। और ये रहा, पहले वाला मॉडल से थोड़ा हेवी सा, मोटा सा लगता है। और जो एक्स्ट्रा फीचर्स है 0 to -10 dB, जो कि आपको वॉइस एनहेंसमेंट एंड जो कि क्लियरनेस आता है ना नॉइस कैंसिलेशन के बाद, वो इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स है। और ये रहा सेल, बैटरी कि इसमें लगा हुआ है इनबिल्ट। चलिए लगा देता हूँ और इसका प्राइस है 1489 रुपीज़। इसमें और एक फीचर्स है, जो कि रिकॉर्ड करते समय हेडफोन लगा सकते हैं। ये दोनों ही फीचर्स है इस प्रो में। और रहा फोम, जो कि माइक के ऊपर में लगाना होता है। So thank you guys, thank you for watching, stay safe.